गाइस, तो कैसे हो सब लोग। होप करता हूँ आप लोग बहुत बढ़िया होंगे और मेरी वीडियो देखते होंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे हो, आज हम फिर से एक बार खेल रहे हैं लॉन वुल्फ। तो चलो देखते हैं ये लॉन वुल्फ कैसा जाता है। उससे पहले चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। ऐसे ये बंदे ने AWM ली, वैसे इतनी अच्छे से मुझे नहीं आती वो AWM चलाना, फिर भी मैंने बंदे को मार दिया। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन। ट्राई करते वैसे उतने मतलब समझ रहे हो ना, थोड़ी मैं बहुत चला लेता हूँ AWM, लेकिन उतनी अच्छे से नहीं आती मुझे। और इस अपडेट के बाद ना AWM का जो होता है ना, वो क्या बोलते हैं, स्विच का जो स्पीड होता है स्नाइपर का, वो भी इन्होंने बहुत धीरे कर दिया है। जैसा कि आप लोग ने खेला को देखा होगा। कर क्या रहा है ये बंदा जो है ना, सस्ते नशे करके आया। पक्का पक्का बंदे ने ना सस्ते नशे किया हुआ है। वन फिंगर मैन, क्या उसका इमोट का क्या नाम है, जो भी है, जो क्या बोलते हैं, वन पुशअप वाला जो इमोट होता है ना, वो मार रहा है वहाँ। उसे मतलब कुछ फर्क ही नहीं है कि बंदा मार रहा है। अरे पड़ी मुझे पड़ी, मैं बातें कुछ ज़्यादा ही करता हूँ, क्यों है ना। बातें आजकल कुछ ज़्यादा ही करने लग गया हूँ मैं वीडियो में। रुको, गेम प्ले में ध्यान देता हूँ पहले, फिर आपसे बात करता हूँ बाद में। ओके, किधर है, सामने सामने सामने। चलो देखते हैं। पहले हील कर लिया। चलो अब चलो। अरे फिर से, अरे भैया चाहते क्या हो। ये बंदा मतलब क्या ही बोलूं अब मैं। भाई इतने सस्ते नशे मत किया करो भाई, थोड़े महंगे नशे कर लिया करो। रुको, उसका नशा अभी मैं क्यों खुला नशा और करो नशा। भाई मतलब क्या भाई, मतलब देख रहे हो मैं क्या कोई अल्फाज ही नहीं मेरे पास। बस यही कहना चाहूँगा भाई, अगर आप वीडियो देख रहे हो थोड़े सस्ते नशे भाई छोड़ो, थोड़ा महंगा नशा कर लिया करो भाई। इससे क्या भाई, गोली चला ही नहीं रहा ये बंदा। भाई फिर से इसका नशा खोलता हूँ, रुको। ओपी। तो अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। चल देगा भाई, चल देगा, क्या देगा। इस पास भाई, इस पास तो वैसे उतनी अच्छे से नहीं चलती मुझे। इस पास पता नहीं क्या होगा, इस पास चलाने नहीं आते मुझे, उतने अच्छे नहीं चलते मुझसे तो भाई। और कोई गन नहीं मिला भाई इसको, बस इस पास ही दिखा इसको। फिर से भाई देखो, वन टैप खेलना ही नहीं है। वन टैप क्यों खेलना है, स्कैन करना, ओनली स्कैन, बॉडी को पैसा बर्बाद, ओनली बॉडी शॉट। ट्राई करते हैं फिर से वन टैप देने पर, को इसी से मारता हूँ वन टैप। अच्छा ट्राई करता हूँ, अगर लग गया नहीं तो क्या करेंगे। तो आता नहीं भाई इस पास चलाने मुझे। किधर गया इसका ना नशा लगता भाई, सस्ता नशा बनाना वीडियो में। अरे भाई लगा था, बच गया। बहुत गंदा वाला बच्चा बंदा। अरे भाई इतना कम, पूरा रेड नंबर में अभी खत्म था बंदा। भाग भाग तू भाग। देखो कोई मतलब ही नहीं है, मैं पीछे से आ रहा हूँ, नहीं बैठ हील मारना। अरे कितना बचेगा, किस्मत देख रहा कितना अच्छा भाई बंदे का। पहले हील कर देते, रुको। बंदा का फुट स्टेप आ रहा है, ये क्या। मुझे हंसी आ रही है भाई। चलो जाइए। तो भाई लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, बेल आइकन के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर दो। मिलते हैं फिर ऐसे एक ओपी नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, लव यू ऑल।